एक बार फिर वैद्य गोपाल नारायण शर्मा की ओर से इस चैनल पर आपका स्वागत। आज मैं खांसी के एक बहुत ही अच्छे चूर्ण के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं, जिसको आप घर पर बना करके खांसी में तुरंत ही राहत पा सकते हैं। पहली खुराक से ही आपको लाभ मिलने लग जाएगा। नोट कर लीजिए झटपट, लेकिन उससे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबाइए, जिससे कि हमारे जो भी नए वीडियो आए वो ऑटोमेटिक आपके पास में पहुंचते रहे। इसमें 5 चीजें हैं केवल, लिख लीजिए। मिश्री 160 ग्राम, वंशलोचन 80 ग्राम, पीपर 40 ग्राम, इलायची के दाने 20 ग्राम और दालचीनी 10 ग्राम। सभी को बिल्कुल बारीक पीस लीजिए और पीस करके इसको एक एक चम्मच की मात्रा में लीजिए शहद के साथ में। निश्चय ही आपको बहुत अच्छा आराम मिलेगा। हाँ, एक बात का ज़रूर ध्यान रखिए, खटाई मत खाइएगा और गर्म पानी पीजिएगा जब तक कि खांसी ठीक न हो जाए।